आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है प्रोनाउंसिएशन। तो प्रोनाउंसिएशन में आज हम 15th जो हमारा वाउल है उसको डिस्कस करेंगे। और ये जो साउंड है ये साउंड है ओई, ओई। और ये तीसरा हमारा डिप्थोंग है। तो डिप्थोंग क्या है? जिसमें दो वाउल जो है मिलके सिंगल साउंड देते हैं उसको हम डिप्थोंग बोलते हैं। तो आज का हमारा 15th जो वाउल है वो हमें साउंड देगा ओई। तो करते हैं कुछ वर्ड को डिस्कस। तो सबसे पहला जो वर्ड है वो आ गया हमारे पास ओ आई एल। क्या बन जाएगा? ओइल, ओइल, ओइल। नेक्स्ट वर्ड है बी ओ आई एल। ये क्या बन जाएगा? बोइल, बोइल, बोइल। नेक्स्ट है टी ओ आई एल। ये क्या बन जाएगा? टोइल, टोइल, टोइल। वी ओ आई सी ई। ये बन जाएगा हमारा वॉइस, वॉइस, वॉइस। एन ओ आई एस ई। ये क्या बन जाएगा? नॉइस, नॉइस, नॉइस। नेक्स्ट है जे ओ आई एन। ये क्या बन जाएगा? जोइन, जोइन, जोइन। नेक्स्ट है टी ओ वाई। ये क्या बन जाएगा? टोई, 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 टोई। नेक्स्ट है बी ओ वाई। ये क्या बन जाएगा? बोई, बोई, हे बोई, हे बोई, बॉयज, बोई। ए डबल एन ओ वाई। ये क्या बन जाएगा? अनोई, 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 अनोई। नेक्स्ट है ई एम पी एल ओ वाई। ये क्या बन जाएगा? एम्प्लॉय, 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 एम्प्लॉय। ई एन जे ओ वाई। ये क्या बन जाएगा? इंजॉय, इंजॉय। तो दोबारा से डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला वर्ड है ओइल, ओइल। नेक्स्ट है बोइल, बोइल। नेक्स्ट है टोइल, टोइल। नेक्स्ट है वॉइस, वॉइस। नेक्स्ट है नॉइस, नॉइस। नेक्स्ट है जोइन, जोइन। नेक्स्ट वर्ड है टोई, टोई। नेक्स्ट है बोई, बोई। नेक्स्ट है अनोई, अनोई। नेक्स्ट है एम्प्लॉय, एम्प्लॉय। नेक्स्ट है इंजॉय, इंजॉय। तो ये था आज का वाउल, 15th वाउल। और तीसरा डिप्थोंग था। तो प्रैक्टिस करके देखो, प्रोनाउंसिएशन आपकी जो है उसमें आपको डिफरेंस दिखेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।